सुहागिन है जुड़ुआ ललनवा सुंदर सजनवा भैया सुहागिन है जुड़ुआ छबीली और हमारे मुरई में बहुत कुछ गुण बाई मुरई मामूली मुरई के मत समझिया हमारी मुरई आके बड़ा परिचार बा तू के हर फेशियल करैले ये पार्लर वाली पसंद है अरे वो दिखेला थोड़ा ना निखार आवेला ना अरे वो तू ऐसा नहीं अगर गोर रहती तो तू देती घरवा अब गाँव के एक भी आदमी कहते कि तोरे चेहरा पे फेशियल का असर है अरे 3-4 दिन बाद ना असर होला अभी तो कलिए अनाज को मसाज करवा वो यही ना जवाब ना देना तब तो समझ में आवाला अब तक वो साफ हो गई मसाज करवाए के नहीं तो जब तू आया नदी ना अरे बाप रे बाप और तू जब ले हंसत ना रही भाई की कहाँ है अरे तो जब आवे करा तब 2 दिन पहले में करौले रही ना अरे सुन तू कैसे रही बतावा